السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم آت نفسي تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها ان اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفيقي الا بالله معزز محترم حاضرین مجلس دینی اور اسلامی بھائیوں ہمیں یہ بات معلوم ہے کہ اگلا مہینہ جو شروع ہونے والا ہے وہ ذی‌الحج کا مہینہ ہے اور اس کی 10 تاریخ کو ہم ابراہیم علیہ السلام کی سنت کے مطابق قربانیاں پیش کرتے ہیں اس قربانی کا مفہوم کیا ہے اس کی روح کیا ہے جب تک ہم ابراہیم علیہ السلام کی زندگی اور آپ کی سیرت کو نہیں سمجھیں گے ہمیں وہ بات سمجھ میں نہیں آ سکتی ہے قرآن مجید میں رب العالمین نے بڑی تفصیل کے ساتھ ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا تذکرہ فرمایا قوم ثمود کی تباہی و بربادی کے بعد اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کو پیدا کیا عراق کے اندر ابراہیم علیہ السلام کے باپ کا نام تارخ اور مشہور نام آزر ہے ابراہیم علیہ السلام یہ نوح علیہ السلام کی نسل سے تھے سام بن نوح نوح کے جو بیٹے سام تھے ان کی نسل سے تھے اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کا ایک مشہور لقب ہے ابو الانبیاء کیونکہ بہت سارے پیغمبر ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں ذریت میں پیدا ہوئے ابراہیم علیہ السلام کا ایک اہم لقب ہے ابو الضیفان کیونکہ ابراہیم علیہ السلام بہت زیادہ مہمان نواز تھے مہمانوں کی عزت کرنا ان کو کھانا کھلانا یہ ابراہیم علیہ السلام کی بہت اہم صفت تھی تو ابراہیم علیہ السلام کا ایک اہم لقب ابو الضیفان ہے کیونکہ بہت زیادہ مہمان نواز تھے اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں بات بھی ثابت ہے کہ آپ نے سب سے پہلے ختنہ کیا ابراہیم علیہ السلام کائنات کے ان پیغمبروں میں سے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنا خلیل بنایا صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنا خلیل بنایا یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنا خلیل بنایا جیسے کہ ابراہیم کو اللہ نے خلیل بنایا قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے فرمایا واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا اور ابراہیم کو اللہ تعالیٰ نے اپنا خلیل بنایا ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العالمین نے ایک ایسے گھر میں پیدا کیا جس گھر میں بت بنایا جاتا تھا جس گھر میں بت کی پوجا اور عبادت ہوا کرتی تھی یہ اللہ رب العالمین کا نظام دیکھیے کہ عظیم داعی توحید کے ایک عظیم داعی ہیں پوری کائنات کو توحید کی دعوت دینے والے کس گھر میں پیدا ہوئے جس گھر میں بت بنایا جا رہا ہے جہاں بت کی پوجا ہو رہی ہے باپ بت کی محبت میں پاگل ہو چکا ہے اس کی محبت سے وہ جدا اپنے آپ کو نہیں کر سکتا تو یہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے بہت بڑی آزمائش تھی کہ جس گھر میں بتوں کی عبادت کی جائے جہاں لوگ بت بنانے والے ہوں بت بیچنے والے ہوں اور بتوں کی محبت ان کے دل میں رچ بس گئی ہو
उस घर में अल्लाह ने इब्राहिम को पैदा किया और उनकी जिम्मेदारी देखी, आप तौहीद को आम कीजिए, बुत परस्ती को खत्म कीजिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी दावत का जो अंदाज है कुरान मजीद में बड़ी तफसील के साथ बयान किया। सबसे पहले इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तौहीद का पैगाम अपने बाप के सामने पेश किया और यही दावत का अंदाज और उसलूब होता है। वह अमर अहलक बिस्सलात वस्तबिर अलैहा, अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दीजिए और जमे रहिए। सबसे पहले अपने घर की इस्लाह और खानदान की इस्लाह होनी चाहिए। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप के सामने बहुत सारी नसीहतें पेश की। रब्बुल आलमीन ने तज़किरा करते हुए फरमाया, वह इस क़ाल ली अबीही या अबती लिमा तअबुदु मा ला यस्मउ वला युबसिरु वला युग़नी अनका शैया। याद करो उस वक्त को जब इब्राहिम ने अपने बाप से कहा था, हे मेरे बाप, आप ऐसे बुतों की इबादत क्यों करते हैं, मा ला यस्मउ वला युबसिरु, जो ना सुनते हैं ना देखते हैं और ना कुछ काम आ सकते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, या अबत इन्नी क़द जानी मिनल इल्मी, ए मेरे अब्बू जान, ए मेरे प्यारे अब्बू जान, मेरे पास वो इल्म आया है जो इल्म आपके पास नहीं है, अल्लाह की तरफ से वो इल्म मेरे पास आया, उसकी पैरवी कीजिए, आप हिदायत याफ्ता हो जाएंगे। बहुत ज़्यादा नसीहतें जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप के सामने पेश की, उनका बाप गुस्से से भर गया, गजबनाक हो गया और कहने लगा, قال راغب انت عن آلهتي يا ابراهيم, ए इब्राहिम, क्या तू मेरे माबूदों से रुगर्दानी कर रहा है, मेरे माबूदों की खिलाफ वर्जी करता है, उनसे दूरी अख्तियार करता है और तू ये भी चाहता है कि मैं भी अपने माबूदों को छोड़ दूं। راغب انت عن آلهتي, क्या तू मेरे माबूदों से रुगर्दानी कर रहा है, लئن لم تنتهي لأرجمنك واهجرني مليا, अगर तू बाज नहीं आया तो मैं तुझे संसार कर दूंगा, पत्थरों से मार मार कर खत्म कर दूंगा, एक लंबी मुद्दत के लिए मेरी निगाहों से वजल हो जा। कभी आदमी गुस्से में होता है ना तो कहता है निकल जा, वरना तेरी खैरियत नहीं है, मालूम नहीं क्या हो जाएगा तेरे साथ। वाहजुरनी मलिया, इतनी सख्त गुफ्तगू के बावजूद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या किया मालूम है, अखलाक का पैकर बन गए और कहने लगे, सलामुन अलैका, ए मेरे अब्बू जान, आप पर अल्लाह की तरफ से सलामती नादिल हो, सअस्तग़फिरु लका रब्बी इन्नहु काना बी हफिया, अन करीब में अपने परवरदिगार से आपकी मग़फ़िरत के लिए दुआ मांगूंगा, मेरा परवरदिगार मेरे साथ बड़ा मेहरबान है, अल्लाह ताला से मैं दुआ करूंगा कि अल्लाह मेरे नाफरमान बाप को, गुनहगार बाप को तू माफ कर दे। ये दावत पेश की किसके सामने, अपने बाप के सामने। उसके बाद अपनी कौम के सामने इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दावत पेश की। जब समझ गए कि बाप समझने वाला नहीं है, कितना भी समझाओ ये अनसुनी कर देता है, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लोगों के सामने खिताब किया, वही वकाल इब्राहिम لأبيه آذرا تتخذ أصناما آلهة, एक और मकाम पे अल्लाह रब्बुल आलमीन इब्राहिम अलैहिस्सलाम का कौल नकल किया कि अपने बाप को समझाते उन्हें उन्होंने कहा था, अतत्तखिदु अस्नामन आलिहा, क्या तू बुतों की को माबूद समझता, उनकी इबादत करता है। इसी तरह से इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लोगों को समझाने के बहुत सारे तरीके अपनाए, तरह तरह से उनको समझाया। एक वाज़ह मिसाल अल्लाह ने कुरान में पेश किए कि सितारे को देखा तो कहा ये मेरा रब है, जब सितारा डूब गया तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा जो डूब जाए वो रब नहीं हो सकता। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने चांद को चमकता हुआ देखा तो कहा ये मेरा रब है, एक समझाने का अंदाज, मुनाजराना अंदाज, एक चीज को मानो उसके बाद दलील से उसको काट दो, एक चीज को सामने पेश करो और दलील से उसका खात्मा कर दो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब सूरज चांद को देखा तो कहा यह चमकता हुआ चांद ये मेरा रब है, और चांद भी डूब गया तो क्या कहने लगे, लئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين, अगर मेरे परवरदिगार ने मेरी रहनुमाई नहीं फरमाई तो मैं गुमराह लोगों में से हो जाऊंगा। और जब सूरज को देखा बहुत आन बान शान के साथ तुलू हो रहा है, पूरी दुनिया रोशन हो गई, हर तरफ रोशनी ही रोशनी नजर आ रही है,
सूरज का उजाला पूरी दुनिया में फैल गया। कहने लगे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हादा रब्बी हादा अकबर, ये मेरा रब है, ये मेरा सबसे बड़ा रब है। और जब सूरज भी डूब गया तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, या कौमी इन्नी बरी मिम्मा तुश्रिकून, ए मेरी कौम के लोगों, जिन जिन चीजों को भी तुम अल्लाह के साथ शरीक करते हो मैं सबसे बरात का ऐलान करता हूं। न सूरज रब के साथ शरीक है, न चांद शरीक है, न सितारे रब के साथ शरीक है, न ये माबूदान बातिल शरीक है, ना ये बुश शरीक है, कोई भी शरीक नहीं हो सकता मेरे रब के साथ। इन्नी वज्जहतु वज्हिया लिल्लज़ी फतरस समावाति वल अर्ध हनीफा वमा अना मिनल मुश्रिकीन, मैंने अपना रुख उस अल्लाह की तरफ कर दिया है, अपना चेहरा उस अल्लाह की तरफ कर लिया जो आसमानों का और जमीनों का और तमाम कायनात का पैदा करने वाला है, यकसू होकर के, और मैं मुश्रिकों में से नहीं हूं। वहाँ जो कौम, उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, कौम ने हुज्जतबाजी की, बहुत ज्यादा कौम जो है आपसे लड़ने और झगड़ने लगी। इब्राहिम तुम्हारा सिर्फ यही काम रह गया कि मेरे बुतों की बुराई करो, हमारे माबूदों की बुराई करो, इसके अलावा तुम्हारा कोई भी काम नहीं है, बार बार तुम हमारे माबूदों को छेड़ते हो। एक मौके पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, इذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون, ए मेरे बाप, ए मेरी कौम के लोगों, ये बुत जिसकी तुम पूजा करते हो, जिसके सामने तुम झुकते हो, ये क्या है, इनकी हकीकत क्या है, क्यों इनकी इबादत करते हो, ये सुनते नहीं है, ये देखते नहीं है, नफा नुकसान के मालिक नहीं है, तो इनकी इबादत क्यों करते हो। उनके पास कोई जवाब नहीं था। जवाब क्या दिया, قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين, कहा हमने इनकी इबादत इसलिए शुरू की है, हमने बाप दादा को इनकी इबादत करते हुए पाया। मुकल्लिदों की दलील पेश कर दिया, हमने बाप दादा को इनकी इबादत करते हुए पाया इसलिए हम भी इनकी इबादत करते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बहुत जबरदस्त जवाब दिया, قال لقد كنتم, बहुत ही यानी जुरात के साथ जवाब दिया, قال لقد كنتم انتم واباؤكم في ضلال مبين, कहा तुम, तुम्हारे बाप दादा सब गुमराह। अल्लाह अकबर, ये बात बोलना कोई आसान बात है? इस तरह का जवाब देना आसान है जो आदमी अकेला हो और सारे के सारे गुमराह लोग हो, तुम भी गुमराह हो, तुम्हारे बाप दादा भी गुमराह है। उन्होंने जवाब दिया, इब्राहिम तो हक बात बोल रहा है कि खिलवाड़ कर रहा है, कोई हक बयान कर रहा है कि खिलवाड़ कर रहा है, हमारे सारे माबूदों को गुमराह, सारे माबूदों को बातिल कर रहा है, सारे बाप दादा को गुमराह कह रहा है। उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरी बात को गौर से सुनो समझो, قال ربكم رب السماوات والارض الذي فطرهن وانا على ذلك من الشاهدين, कहा कि तुम्हारा परवरदिगार वो है जो आसमानों का रब है और इसी तरह से जमीन का भी रब है और जिसने इन तमाम चीजों को पैदा फरमाया है, और मैं इस पर गवाही देने वालों में से हूं। उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी दावत देते देते जब बहुत ज़्यादा आजीज आ गए और वो किसी भी दलील को मानने के लिए तैयार नहीं हुए, उनकी कौम के लोग समझाते हुए परेशान हो गए समझाते समझाते, तो उन्होंने अपने जी में आहिस्ता से उन्होंने कह दिया, तल्लाहि लअकीदन्ना अस्नामकुम, अल्लाह की कसम में ज़रूर एक दिन तुम्हारे इन माबूदों के साथ, बुतों के साथ चाल चलूँगा। यानी उन्होंने दिल में ठान लिया कि न रहे बांस न बजे बांसुरी, ये तोड़ फोड़ कर खत्म कर दिए जाएंगे तो शायद इनके अगल ठिकाने आ जाए कि अब इबादत करने के लायक तो नहीं रहे, इनके अंदर कुछ शक्ति होगी तो इब्राहिम के साथ कुछ मामला हो जाता, तोड़ फोड़ देंगे तो हो सकता है बात समझ में आ जाए। बहरहाल इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तमाम बुतों को तोड़ दिया। उसके बाद लोगों ने उनसे पूछा, मन फअल हाज़ा बिआलिहतिना या इब्राहिम, इब्राहिम हमारे बुतों के साथ ये किसने किया है? तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, पूछ लो इस बड़े से, पूछ लो जिसके गर्दन में कुल्हाड़ी लटकी हुई है, उससे पूछ लो। तो उन्होंने कहा, ये तो बोल नहीं सकते, सुन नहीं सकते, तो कहा इबादत किसकी करते हो, क्यों करते हो, जो सुनने और बोलने की ताकत नहीं रखते इबादत क्यों करते हो? जब वो हर तरह से लाजवाब हो गए, उनके पास कोई दलील बाकी नहीं बची, तो फिर शरंगेजी पर आमादा हो गए, शरंगेजी पर आमादा हो गए, तशद्दुद पर आमादा हो गए, और उन्होंने कहा, हर्रिकूहू वंसुरु आलिहतकुम, कहा इस बुतों के इबादत के सिलसिले को अगर बाकी रखना चाहते हो, ये चाहते हो कि बुतों की पूजा दुनिया में होती रहे, तो इस इब्राहिम का खात्मा करो। हर्रिकूहू,
हाय हाय कितने कमजोर माबूद थे कि उनकी इबादत करने वाले उस माबूद की मदद के लिए गुहार मचा रहे, हर्रिकूहु जलाओ इस इब्राहिम को और अपने माबूदों की मदद करो। हमारा माबूद तो हमारी हिफाजत करता है, उनका कैसा माबूद था कि वो अपने माबूद की हिफाजत के लिए लोगों से मदद मांग रहे हैं। हर्रिकूहु वंसुरू आलिहतकुम, जला डालो इनको, इब्राहिम को आग में डालकर जलाओ और अपने माबूदों की मदद करो। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बड़ी वजाहत के साथ फरमाया, जब उन्होंने आग में मंजीरीक के जरिया फेंक दिया, तने तनहा इब्राहिम एक तरफ, पूरी नमरूदियत एक तरफ, आग के अलावों में मंजीरीक के जरिया जब फेंक दिया गया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आग को खिताब किया, कुल ला या नारु कूनी बर्दन व सलामन अला इब्राहिम, ऐ आग तो इब्राहिम पर ठंडी और सलामती वाली हो जा, उतनी ठंडी भी ना हो जा कि मेरे खलील को तकलीफ हो, उतनी गर्म भी ना हो जा कि मेरे खलील को कोई गजन पहुंच जाए। कुल ला या नारु कूनी बर्दन व सलामन अला इब्राहिम व अरादु बिही कैदन फजअलनाहुम अलअखसरीन। और उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, उन्होंने हमारे इब्राहिम के साथ बुरी चाल चलना चाही, हमने उन्हीं को खसारा उठाने वालों में से बना दिया, खसारा उठाने वाला हमने उन्हीं को बना दिया। उसके बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम सफ़र करते हैं, बड़ा लंबा वाकया सही बुखारी का, और रास्ते में बादशाह से मुलाकात होती, मिस्र का बादशाह, फिर वहाँ हाजरा मिलती है, फिर हाजरा सारा अलैहिस्सलाम देखते हैं कि मेरा शौहर औलाद की तलब में अल्लाह से दुआएँ मांग रहा है, रब हबली मिनस सालिहीन, और उम्र कितनी हो गई है, 80 साल के ऊपर हो गई, तकरीबन 80 साल 86 साल के करीब उम्र हो गई। तो हाजर अलैहिस्सलाम जो उस बादशाह की बेटी थी, उस बादशाह ने आजीज होकर के जब देखा कि इस औरत के साथ हम कुछ करना चाहते तो हमारा पैर जमीन में धस जाता है, अल्लाह का अजाब पकड़ लेता है, तो उस सारा से कहता कि दुआ करो अल्लाह ताला मुझे इस अजाब से छुटकारा दे दे, उसका पैर बाहर निकलता, फिर सही सालिम हो जाता, फिर हमला करता, 1-2 बार 3 बार उसने किया। उसके बाद कहा कि ये मेरी बेटी को ले जाओ और इसको जो है सारा को भी आज़ाद कर दिया। वहाँ से आज़ाद करने के बाद जब सारा वहाँ से गई हाजरा को ले करके, और उसके बाद उन्होंने देखा मेरे शौहर को औलाद की आरजू में बूढ़ी हो चुकी हूँ और ये जवान औरत है। हाजर अलैहिस्सलाम को सारा ने किसके हवाले किया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, कहा आप इनसे निकाह कर लो, निकाह किया। उसके बाद बच्चे की पैदाइश हुई, फिर गैरत भड़कने लगी, क्योंकि वो गैरत सौकनापन की वजह से भड़की कि अभी हम तो बीवी है, ये भी बीवी हो गई, इसके पास औलाद भी हो गई। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनका वाकया जिक्र किया है कि किस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ सुनी, फबशरनाहु बिगुलामिन हलीम, हमने उनको बुरदबार औलाद से नवाज दिया। और सही बुखारी के अंदर ये रवायत मौजूद है, इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बयान किया कि औरतों में कमर पट्टा बांधने का रवाज इस्माइल की वालिदा हाजरा अलैहिस्सलाम से चला, सबसे पहले उन्होंने कमर पट्टा इसलिए बांधा था कि सारा उनका सुराग ना लगा पाए। जब दोनों में लड़ाई होने लगी, हाजर और सारा के अंदर जब लड़ाई होने लगी, तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि इब्राहिम अब ये दोनों एक साथ नहीं रह सकती, इन दोनों का एक साथ रहना मुमकिन नहीं है। इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद तो और ज्यादा उनकी लड़ाई बढ़ गई थी, बहुत ज्यादा झगड़ा उन दोनों में हुआ करता था। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, ऐ इब्राहिम ये औलाद तुम्हारी जो इस्माइल है, इस्माइल जो बहुत प्यार तो जिससे तुम करते हो, जो तुम्हारे नजदीक बहुत महबूब औलाद है, अब इसको तुम अपने से जुदा कर दो। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दूसरी आजमाइश थी, इसको जुदा कर दो और कहाँ ले जाओ, बैतुल्लाह के पास, खाने काबा के पास ले जाओ, छोड़ दो, वहाँ कोई पानी नहीं, वहाँ कोई जानवर नहीं, वहाँ कोई इंसान नहीं, वहाँ छोड़ करके वापस होने लगे। और हाजर अलैहिस्सलाम ने देखा कि इब्राहिम हमको छोड़कर जा रहे, पूछ रही है मेरे सरताज आप नाराज हैं, नाराज होकर के हमको छोड़कर जा रहे हैं, ये अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह का हुक्म तो नहीं आ गया। कोई जवाब जब नहीं दे रहे थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तो हाजर अलैहिस्सलाम ने बार बार यही सवाल किया कि यहाँ छोड़कर क्यों जा रहे हो, यहाँ छोड़कर क्यों जा रहे हो। कुछ जवाब नहीं मिला तो क्या पूछा, कहीं अल्लाह का हुक्म तो नहीं आ गया, आप अल्लाह के हुक्म के बड़े फरमाबरदार हैं, अल्लाह का हुक्म तो नहीं आ गया। हाजर अलैहिस्सलाम ने जब ये सवाल किया कि अल्लाह का हुक्म तो नहीं आ गया, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा हाँ अल्लाह ही का हुक्म है, अल्लाह के हुक्म से इस पहाड़ी में छोड़ करके जा रहा हूँ, एक मशकीला पानी और एक थैला खजूर, कितना भी वो खाती खजूर भी खत्म हो गया, पानी भी खत्म हो गया, हम सब की माँ हाजर अलैहिस्सलाम ने सफा और मरवा के दरमियान 7 चक्कर लगाए, अल्लाह को याद आ
इतनी पसंद आई कि कयामत तक के लिए अल्लाह ने उसको हज का रुकन बना दिया। जब तक वो सफा मरवा का के दरमियान हाजी सही ना कर ले उसका हज मुकम्मल नहीं होता। अल्लाह ताला ने कितना प्यार किया हमारी माँ हाजर अलैहिस्सलाम से, वो जमजम का चश्मा फूटा और ये एक बड़ी अल्लाह ताला की निशानी जाहिर हुई इस दुनिया के अंदर। बहरहाल ये दूसरी आजमाइश थी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम सनिया के मकाम पर पहुंचे, सनिया के मकाम पर पहुंचे, जब उनसे ओझल हो गए हाजर से और इस्माइल अलैहिस्सलाम से दूर हो गए, वहां अल्लाह से दुआ कर रहे हैं, रब्बना इन्नी अस्कंत मिन ज़ुर्रियति बिवादिन गैरे ज़ी ज़रअइन इंद बैतिकल मुहर्रम, ए परवरदिगार मैंने अपनी ज़ुर्रियत को, अपनी प्यारी औलाद इस्माइल को, अपनी प्यारी बीवी हाजर को तेरे घर के पास छोड़ा है ताकि ये नमाज कायम करें। उसके बाद ये भी दुआ की, फजल आफिदतन नास तहवी इलैहिम, अल्लाह लोगों के दिलों को इस घर की तरफ फेर दे। अल्लाह ने दुआ कैसी कबूल की। दुनिया के चप्पे चप्पे से हाजी आज कहाँ जा रहा है, मक्का जा रहा है, बैतुल्लाह जा रहा है, किस जज्बे के साथ जा रहा है, जहां कोई भी इंसान नहीं था आज लाखों की लोग और कई कई लाख लोग मौजूद हैं, वहां अल्लाह के घर का तवाफ कर रहे हैं और सफा और मरवा के दरमियान सही कर रहे हैं। बहरहाल कहने का मकसद यह है कि इस्माइल अलैहिस्सलाम को इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जुदा किया और वापसी पर अल्लाह से दुआ मांगी कि अल्लाह इनको मैंने इसलिए छोड़ा ताकि नमाज कायम करें, अल्लाह इस घर की तरफ लोगों के दिलों को फेर दे, अल्लाह इनको फलों से रोजी अता फरमा। वापस आए, उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने देखा मेरे इब्राहिम का जो बेटा इस्माइल है वो हाथ बटाने के काबिल हो गया, चलने फिरने के काबिल हो गया, मेरा इब्राहिम उससे बहुत ज्यादा प्यार करने लगा है। आखिरी आजमाइश भी अल्लाह ने सामने रख रखी और ये सबसे बड़ी कुर्बानी थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को रब्बुल आलमीन ने ख्वाब दिखाया, फलम्मा बलगा माहुस्साया قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى। इब्राहिम अलैहि सलाम ने एक दिन ख्वाब में देखा जब इस्माइल अलैहि सलाम दौड़ने फिरने के लायक हो गए, दौड़ने लगे, हाथ बटाने के लायक हो गए, साथ साथ चलने के लायक हो गए। तकरीबन 13 साल की उम्र बाद मुअर्रिखीन और सीरत निगारों ने लिखा कि 13 साल के हो गए इस्माइल अलैहि सलाम, एक बच्चा जो एक लंबी वो जो है मुद्दत से दूर था अब वो करीब आ गया, थोड़ा बड़ा हो गया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, हुक्म दिया कि इब्राहिम अगर मेरी मोहब्बत सच्ची है, अगर इस बच्चे से ज्यादा मुझसे प्यार करते हो तो इस बच्चे को कुर्बान कर दो, अपने हाथों से छुरी चलाओ और इसको मेरे लिए ज़बह कर दो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, फलम्मा बलगा माहु सया قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى। ख्वाब देखा इब्राहिम ने कि अपने बच्चे को मैं अल्लाह के लिए ज़बह कर रहा हूँ, कुर्बान कर रहा हूँ। आज हम जानवर पालते हैं ना, कई कई महीने बकरा घर में रहे तो प्यार हो जाता है, मोहब्बत हो जाती है, इशारों में पीछे पीछे आता है, चलता है, पास बैठता है। कितने लोग उस जानवर को ज़बह करते हुए रो देते हैं। अल्लाह ताला ने कितना मजबूत दिल दिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, कितने पक्के थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन के इम्तिहान में कामयाब हो गए। फलम्मा बलगा माहुस्साया قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى। ऐ मेरे बेटे इस्माइल, मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुमको अल्लाह के लिए ज़बह कर रहा हूँ। बेटा भी कितना फरमा बरदार था, बेटा भी कितना अल्लाह वाला था। उसने कहा, या अबति फलमा तुमर, इब्राहिम ने कैसी तरबियत की थी इस्माइल की, जरा भी देर नहीं किया, जवाब दे दिया, या अबति फलमा तुमर सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिन साबिरीन। ए मेरे अब्बू जान, अल्लाह के हुक्म में देर ना कीजिए, कहीं अल्लाह हमसे और आपसे नाराज ना हो जाए। या अबति फलमा तुमर सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिन साबिरीन, अन करीब तुम मुझे सब्र करने वालों में से पाओगे, मैं भागूंगा नहीं, चीखूंगा नहीं, चिल्लाऊंगा नहीं, तड़पूंगा नहीं, अल्लाह के लिए कुर्बान होने के लिए मैं तैयार हूं। फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन, और जब दोनों अल्लाह के हुक्म पर हमल करने के लिए तैयार हो गए, अल्लाह के दोनों फरमाबरदार बंदे अल्लाह के हुक्म पर अमल करने के लिए तैयार हो गए। वतल्लहु लिलजबीन, इसकी कई तफसीर है, बहुत सारी तफसीरात हैं, टाइम नहीं है, बस इतना मैं बताना चाहता हूँ कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस्माइल अलैहिस्सलाम को पेशानी के बल लेटाया, चेहरा सामने हो सकता है नाकाम हो जाए, बाप और बेटा एक दूसरे का चेहरा देखें, निगाहों में निगाह मिल जाए, कहीं इम्तिहान में नाकामी हो ना हो जाए, ज़मीन पर लेटा दिया, पेशानी के बल लेटा दिया। एक बेटा 12-13 साल का है, बाप तकरीबन 99 साल का है, 86 साल की उम्र में पैदाइश हुई, 13 साल और जोड़िए
92 साल का बूढ़ा बाप बिना किसी बच्चे की गलती के, बिना किसी बच्चे के जुर्म के, सिर्फ अल्लाह को खुश करने के लिए उस जो है बच्चे के गले पे छुरी फेर रहा है और अल्लाह को खुश करने के लिए उसे कुर्बान कर रहा है। अल्लाह ने देखा मेरा खलील मेरे हुक्म पर अमल कर रहा है, मुकम्मल तौर से अमल कर रहा है, जरा भी कमी नहीं कर रहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में उन अल्फाज को नकल किया, वनादैनाहु अय्या इब्राहिम, हमने आवाज दी ए इब्राहिम, फरिश्ते को नहीं भेजा, कोई और जरिए से आवाज नहीं दी, वनादैनाहु, अल्लाह ने जमा का सेगा इस्तेमाल किया अपने बारे में, वनादैनाहु अय्या इब्राहिम, हमने इब्राहिम को आवाज दी, कसद्दक्तर रुया, ए इब्राहिम बस करो बस करो बस करो, तुमने ख्वाब को सच कर दिखाया, इल्ला कदालिक नजिल मुसनीन, और हम इसी तरह से मुहसिनों को नेकोकारों को बदला दिया करते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मुड़कर देखा तो एक सफेद रंगों का सींगों वाला मोटी आंख वाला मेढ़ा था और उसको इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब इस्माइल को हटाया उसकी जगह पे उस जानवर को ज़बह किया गया, इस्माइल को वहां से हटाया गया और उस जगह जानवर को ज़बह किया गया। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन हाज़ा लहुल बलाउल मुबीन, ये बहुत बड़ी आजमाइश थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की, बहुत बड़ी आजमाइश थी। तो ये अजीम कुर्बानियाँ मैंने आपके सामने जिक्र की, पहली कुर्बानी नारे नमरूद के हवाले इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने आप को किया, किसके लिए, अल्लाह की रज़ाजोई के लिए, बेटे इस्माइल और अपनी जो है बीवी हाजर को अपने से जुदा कर दिया, किसके लिए, अल्लाह की रज़ाजोई के लिए, इस्माइल को कुर्बान करने के लिए मुकम्मल कोशिश की और तैयार हुए, मुकम्मल कोशिश की, किसको राज़ी करने के लिए, अल्लाह को राज़ी करने के लिए। ये तीन अजीम शान कुर्बानियाँ इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में बहुत अहमियत रखती हैं। अल्लाह से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हम भी आने वाले दिनों में कुर्बानी के लिए जानवर खरीदने वाले हैं, हम भी तेरी बारगाह में कुर्बानियां पेश करने वाले हैं। अल्लाह हमको भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह इखलास अता फरमा, लिल्लाहियत अता फरमा, हमारी कुर्बानियों में रब्बुल आलमीन हमें खुलूस अता फरमा, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक हमें कुर्बानियां करने की तौफीक अता फरमा। रब्बुल आलमीन हमारी तमाम नेकियों को कबूल फरमा, गुनाहों को दरगुजर फरमा और ईमान के साथ मौत नसीब फरमा। आमीन व सल्लल्लाहु अलैहि नबी करीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें ताकि आपके लिए ज़रियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।